नहीं नहीं, गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। कपिल जी सर कैसे है? फर्स्ट टाइम आपसे मिलना हो रहा है। हाँ जी, आज हम आपको खिलाएंगे मक्की की रोटी एंड सरसों का साग। वाह जी वाह, ये तो कमाल ही है। कैंपिंग में मक्की की रोटी और सरसों का साग। और मजे करो। मक्की की रोटी का टेक्सचर देख के ही मजा आ रहा है। और सर कैसा लग रहा है? इतना बढ़िया दोस्तों, फाइनली हम अपने कैंपिंग साइट पर पहुंच गए हैं लबाना। और यहाँ कैंपिंग साइट पर लगभग 18-19 गाड़ियाँ पहुंच चुकी हैं और खूब रौनक हो गई है। सभी ने अपने सेटअप लगा लिए हैं। तो अभी मैं आपको एक बार यहाँ सारा घूम के दिखाता हूँ कि कैसे लोगों ने यहाँ अपने सेटअप बनाए हैं। तो देखिए मेरे साथ। सबसे पहले तो मैं आपको अपना ही दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा ये सेटअप, हमने टार्प लगा दिया है, नीचे तिरपाल बिछा दी है और ये टेबल लग गई है, चेयर्स लग गई हैं। और धीरे धीरे अब गाड़ी से सामान बाहर आ जाएगा और ये बेड हमारा धीरे धीरे बनता चला जाएगा। देखिए, और ये देखिए, ये हमारे कुक्कू जी ने चाय बनाई है हमारे लिए। देखो कितना सेवा भाव है, हमारे बड़ों की तरह हमारा ध्यान रख रहे हैं ये। और ये देखिए, मैं आपको एक ओवरव्यू दिखा रहा हूँ, यहाँ शाम का आपको माहौल दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, ये देखो सभी ने अपने सेटअप लगा लिए। किसी का गाड़ी में सेटअप है, किसी ने बाहर ग्राउंड टेंट लगाया है, कुछ लोगों ने तो खाना भी बना लिया है शायद। अरे देखो, ये देखिए हमारे साथी ये नवी मुंबई से आए हुए हैं। ये हमें विश कर रहे हैं, तो पहले इन्हीं से हम मुखातिब होते हैं। सर गुड इवनिंग। ये देखिए मस्ती मार रहे हैं सही आते ही। और सर कैसा लग रहा है? इतना बढ़िया। इन्होंने बताया कि फर्स्ट कैंपिंग है इनकी, तो फर्स्ट कैंपिंग का तो एक थ्रिल ही अलग होता है। बहुत मजा आ रहा है। अरे वाह। अपना शुभ नाम सर? निमेश जी, ये नवी मुंबई से हैं और ये इनके दोस्त हैं। हाँ जी, पुरुषोत्तम भाई। गुजरात से हैं आप? ये गुजरात से हैं और ये निमेश। अच्छा, वैसे गुजराती हैं। चलो देखो जी, कैंपिंग में यही फायदा होता है, हर तरह के लोग मिलते हैं, हर स्टेट के लोग मिलते हैं। और अभी तो हम सब मिले हैं, अभी देखना हर स्टेट का खाना भी बनेगा, वो खा के अलग ही मजा आएगा। अलग ही आनंद आएगा। चल थैंक यू। A few moments later. दोस्तों, ये सभी ने अपने सेटअप लगा लिए हैं और ये देखिए सब लाइटों से जगमगा रहे हैं। ये हमारा सेटअप है, ये देखो, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको। लाइट जल रही है, टार्प हमने लगा दिया है। और इधर ये कुक्कू जी ने लगाया अपना सेटअप और उधर मंजीत जी ने लगाया है। ये देखिए, सब मैं रात का आपको सीन दिखा रहा हूँ। पूरी एक बस्ती बस गई है यहाँ पर। किसी ने ग्राउंड टेंट लगाया, किसी का गाड़ी में सेटअप है और सब तरह तरह की लाइटें और खाना वगैरह सब लोग बना रहे हैं इस टाइम। और कहीं म्यूजिक चल रहा है, कहीं कुछ। तो ये देखिए, एक अलग ही समय यहाँ बंधा हुआ है। और यही कैंपिंग के मजे हैं दोस्तों। हाँ स्वीटी जी, आज डिनर में क्या करवा रहे हो? आज हम आपको खिलाएंगे मक्की की रोटी एंड सरसों का साग। वाह जी वाह, ये तो कमाल ही है। कैंपिंग में मक्की की रोटी और सरसों का साग। और मजे करो। वाह, ये मक्की का आटा गूंथा जा रहा है। तो आज फिर हम यम्मी यम्मी मक्की की रोटी और सरसों का साग का आनंद लेने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, सरसों का साग तैयार हो गया है। एक स्टोव पे जो है साग और एक पे मक्की की रोटी बनेगी। हाँ, खा के तो मजा आ जाएगा। ये देखो दोस्तों, स्वीटी जी बना रही है मक्की की रोटी। ये देखिए कितने
मजे से बना रही हैं और मजे से हमें खिला रही हैं। ये देखो, ये देखो, मक्की की रोटी का टेक्सचर देख के ही मजा आ रहा है। और उधर से साग और मक्की की रोटी और सरसों का साग। वाह। और स्वीटी जी कैसा लग रहा है आपको? तो आप बताओगे कैसा? हमें तो बहुत अच्छा लगा, मजा आ गया, इतना यम्मी यम्मी। ये देखो, वाह, साग और वेरी यम्मी। कैसे लगा आपको? अरे भाई साहब क्या बताऊं, मैं गदगद हो गया। अच्छा, सच्ची बोल रहा हूं। इतने गदगद हो गए हो? जो चीज सही है तो सही है, क्योंकि मैंने सरसों का साग आज तक कभी नहीं खाया। अच्छा। मक्की की रोटी खाई है, सुना भी है सरसों का साग, मगर आज तक मैंने कभी नहीं खाया। वाह जी, मैं गदगद हो गया। मैं आपका आभारी हूँ। हमारा तो बनाया वसूल हो गया। बढ़िया, बहुत बढ़िया। देख लिया स्वीटी जी, आपके साग और रोटी की कितनी बड़ाई कर रहे हैं कुक्कू जी। ये कहते हैं मैं कभी खाता नहीं, आज फर्स्ट टाइम खा रहा हूँ। वेरी गुड, मजा आ गया हमें तो भाई। A few moments later. दोस्तों, ये बोन फायर की तैयारी भी हो गई है। ये देखिए, बोन फायर का शुरू हो गया। तो अभी थोड़ी देर में सभी लोग इसके चार तरफ बोन फायर में मजे करेंगे। और तब तक आइए सारे ग्राउंड का एक राउंड लगाते हैं। जितने भी कैंपर्स आए हुए हैं, देखते हैं क्या गतिविधियां चल रही हैं, क्या खाने पीने का दौर चल रहा है, कहाँ पर क्या बन रहा है, सब आपको दिखाते हैं। बने रहिए हमारे साथ, आइए चलते हैं। याद रखना, मैं याद नारायण जी की। चलिए हाँ, वो एक वो बुला के गए थे, बस वहाँ होके आते वो बुला के ड्रोन किसका था यार? ड्रोन पता कर। वो बार पे बोला किसी ने। मैं उसको यार ये ड्रोन लगा के पीछे। अरे गर्मी लगी गर्म ये है बारबेक्यू। आई मीन इनविटेशन आया तो हम आए हैं तो खाने के लिए। वेलकम सर, वेलकम, मोस्ट वेलकम। अच्छा, ड्रोन आपका था क्या? नहीं नहीं, किसका था पता नहीं मेरे को। ड्रोन किसी ने चलाया। ये जो सामने वो मेरे को फोकस करती है। मैं छोड़ूंगा नहीं। नहीं नहीं, हमारा नहीं था। हम तो खुद एक्साइटेड थे, ड्रोन चल रहा है। हम तो लाइट में नहीं आना। पनीर टिक्का। हाँ, बस अभी स्टार्ट किए हैं, अभी भून जाए। अभी बोल के आए थे ना, अभी बारबेक्यू शुरू कर रहे हैं। देखने आए थे ना, कि अभी बता रही हूँ। आपका भी चैनल है? हाँ आपका चैनल का नाम मेरे ब्लॉगर्स के लिए बता दीजिए। हाँ जी, हमारा है सफरनामा बाय सुरेश। सफरनामा बाय सुरेश। सुरेश, आप लोग जरूर इनके चैनल को लाइक कीजिएगा। ये हमसे अभी मिलने आए हैं। हाँ जी। इनसे मिलने गया था तो इनको इनवाइट किया था कि हमने भी बारबेक्यू रखा है यहाँ पे, तो ये अभी हम लोग हमसे मिलने आए हैं, तो इनका चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों, अब बारी है बोन फायर का मजा लेने का। सर्दी की रात में आग सेकने को मिलेगी और क्या म्यूजिक का दौर चलता है। चलो बैठकर उसके ही मजे लेते हैं, आइए। अरे ये हुआ ना, मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जाना, ये शाम मस्तानी मदहोश हसीना से यूं मुलाकात हो गई। कुछ ऐसी बात होगी अपनी
मर्जी है, यही इश्क दी मर्जी है, यही रब दी मर्जी है, तेरे बिन जीना कैसा हाँ खुद गर्जी है, तूने क्या कर डाला, मर गई मैं, मिट गई मैं, हो जी हाँ जी, हो गई मैं तेरी दीवानी। देखिए वो काले काले बदलियां, जुल्म की गदा चुरा न ले कहीं, चोरी चोरी आके शोक बिजलियां, आपकी अदा चुरा न ले कहीं, यूं कदम अकेले में आगे बढ़ाइए, आपको हमारी कसम लौट आइए, आ जाओ सिंगर आ जाओ, अभी एक सिंगर भागा हुआ अरे दोस्तों, ये कौन सी गाड़ी आ गई भाई? अरे ये तो घुमक्कड़ बक्स की गाड़ी है, कपिल शर्मा एंड फैमिली। आइए मिलते हैं उनसे, चलिए। नहीं कुछ दिक्कतें आ रही थी बीच बीच में, तो नहीं गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। कपिल जी, सर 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 कैसे है? फर्स्ट टाइम आपसे मिलना हो रहा है। हाँ जी, वैसे तो जानते हो गए। आपकी बात पता है, मेरा पक्का दोस्त बन गया, मेरा भाई। बढ़िया है तो सर, भाई जो देखिए हमारा तो काम ही है ये सबको मिलाना, एक परिवार बनाना। आपकी बात यही मेरा भाई बन गया, सच्ची बोल। तो दोस्तों, अब रात काफ़ी हो गई है, तो अब चल के सोते हैं। और कल का व्लॉग बहुत ही खास होने वाला है। कल आपकी मुलाकात करवाएंगे हम कपिल जी से, हमारी क्या बातचीत होती है उनसे। तो बने रहिएगा हमारे साथ, और तब तक के लिए गुड नाइट।